नन्हत्ते जी, आपके लिए प्यारा सा शायरी है, प्लीज जरा गौर से सुनिएगा। चांदनी चांद से होती है सितारों से नहीं, चांदनी चांद से होती है सितारों से नहीं, और मोहब्बत सिर्फ आपसे करते हैं नन्हत्ते जी, किसी और से नहीं, किसी और से नहीं। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा।